हेलो फ्रेंड्स, मैं तिलक। आज थर्सडे का दिन है, 28 सितंबर। फिलहाल मैं इस वक्त रास्ते के बीच खड़ा हूँ। किनारे पर आप देख सकते हैं बहुत तेज़ बारिश हो रही है। सिग्नल के सामने खड़ा हूँ। फिलहाल वर्क प्लेस से छोटी सी ब्रेक मिली है, जहाँ रूम की तरफ जा रहा हूँ। पर अभी सोचा कि एक साइड में रोड है, ज़ोरों से बारिश हो रही है। आपको एक नज़र दिखाता हूँ। बिल्कुल 15-20 मिनट के अंदर इतना तेज़ी से बारिश हो गया है कि पानी इतना भर गया है सड़कों पर। तो लोग कैसे क्रॉस करके जा रहे हैं, गाड़ियाँ देखो। पानी जो है गटर के अंदर धीरे धीरे समा जा रही है। फिलहाल बारिश थोड़ी सी थम गई है और मेरा कैमरा भी बारिश की वजह से थोड़ा सा ब्लर हो रहा है। ओडिसी का एक सोसाइटी है जहाँ पर छोटा सा पार्क एरिया है, गार्डन है, जहाँ पर पानी बहुत सारा भर गया है और पानी जो है बहकर सड़क पर निकल जाएगा। सामने पवई लेक है, जो बारिश का जो पानी है। फिलहाल अभी थोड़ी देर पहले बारिश हुई थी, सारा पानी बहकर लेक के अंदर भर जाएगी। फिलहाल फ्रेंड्स छतरी को बंद कर देता हूँ। अपने रूम के आसपास पहुँच गया हूँ। कल फिर मिलेंगे, बारिश अभी थम गई। After 1 hour break, moving back to job. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. तो फ्रेंड्स, मेरे वर्क प्लेस से लेकर रूम तक और रूम से लेकर मेरे ड्यूटी तक का सफ़र यहीं पर समाप्त होता है। और फिलहाल अभी मैं अपने ड्यूटी पर हूँ। आप देख सकते हैं अपने प्रोफेशनल ड्रेस पर हूँ। फिलहाल अभी मैं सीढ़ियों पर बैठा हूँ। अंदर में कैफेटेरिया है रेस्टोरेंट के अंदर। फिलहाल बाहर में थोड़ा सा शांत माहौल है, एकांत है। चाय नाश्ते का टाइम है, चाय पी रहा हूँ। फिलहाल दोस्तों, मैं जब भी कहीं भी जाता हूँ अपने जॉब से रिलेटेड, वर्क से, या फिर अपने पर्सनल लाइफ से रिलेटेड वीडियोस शेयर करता हूँ। दोस्तों, आपसे गुजारिश है, आप भी कोशिश करिएगा दोस्तों, लाइक शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को दोस्तों। आप सबसे मिलते हैं एक नई वीडियो पर। टिल देन, मैं तिलक। यू दोस्तों, हैव अ नाइस टाइम।